अस्सलाम वालेकुम जी। ये हमारे मरीज हैं दिलशाद साहब। ये हमारे पास आज काफ़ी देर बाद दोबारा तशरीफ लाए हैं। कंप्लाइंस इनकी ये है कि इनकी कमर में दर्द है और कमर और हिप के अंदर काफ़ी शदीद दर्द है और ये काफ़ी देर बाद आए हैं। इन्हें ज़रा हम एडजस्ट करते हैं, फिर इनसे पूछते हैं कि इनकी क्या पोजीशन है। दिलशाद साहब, अभी आपको सिर्फ और सिर्फ कमर में दर्द है कि हिप में भी होती है? सिर्फ कमर में दर्द है। ठीक। जी जनाब दिलशाद साहब, थोड़ा सा ज़रा चल के देखें, कमर हिलाकर देखें, किसी जगह दर्द पड़ी है? नहीं सी तरह रही है हल्की। सिर्फ कमर में? हाँ कमर